सब्सक्राइब कीजिए पेट्स इन्फो चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि मेरा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। हाय फ्रेंड्स आज मैं दिखाने जा रहा हूँ एग बाइंडिंग का जो होता है बाँस का अंडा पेट के अंदर ही फंस जाता है तो कैसे उसको निकालेगा। अगर ये अंदर एक पेट के अंदर अगर ये फंस जाएगा तो ये बाँस मर भी सकता है इसमें। और तो पता कैसे चलेगा एग बाइंडिंग हुआ और बाँस को अंडा ले नहीं कर पा रहा है, तो पूरा इस वीडियो में आपको मैं बता दूंगा। तो सबसे पहले आपको देखना है कॉलोनी के अंदर जो बार्स एकदम नाजुक सा हो गया, चुपचाप बैठा है एक जगह में, ज़्यादा उड़ नहीं सकता है। चेक करना है देख के। तो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ कैसे एक को बाहर निकाला जाता है जब एक बार नहीं होता है बार्स को। तो आपको सिंपल ऐसे चेक करना है, ऐसे देखना है इसका। यहाँ पर देखिए वेंट एरिया में ये यहाँ पर एक फंस गया, ये देखिए ये अंदर नहीं आ रहा है बाहर, पूरा इतना बड़ा सा अंडा पूरा फंस गया। तो इसको क्या करना है, इसको आपको ऐसे सिंपल से पकड़ना है बार्स को ऐसा, और यहाँ आके इसे आराम से इसको प्रेस करना है इसका जो पेट के अंदर। ज़्यादा ज़ोर से मत कीजिए, वो फट जाएगा। एकदम आराम से, ये देखिए। ये होता है कभी कभी बार्स को, और कोई टेंशन लेने का बात नहीं है, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। काफ़ी बड़ा अंडा अंदर फंस गया। एकदम आराम से करना है। अगर ये अंडा नहीं निकलेगा तो ये बार्स मर जाएगा।
देख सकते हैं बहुत ही इजी है ये, थोड़ा तकलीफ होएगा। ये देखिए अंडा निकल गया है। और ये काफ़ी कोई होता है ये बर्ड्स को मतलब जो अंडा नहीं लेकर पाता है, तो ये होगा एग बाइंडिंग। मतलब ये देखिए बर्ड्स को अब इसको क्या करना है, इसको अभी ब्रीडिंग पे नहीं देना है, क्योंकि अब यहाँ पर इसका बहुत प्रॉब्लम हो गया, तो इसको अभी रेस्ट में देना है।